टाइम बॉक्स का सर्विस पिंडर या गोड या जीरो 8 भैया G54 पे है। G54 लगाते हो? इसका जो वर्क ऑफसेट देते हो? वर्क ऑफसेट क्यों करते हैं G54 क्योंकि सेव करना पड़ता है ना वर्क ऑफसेट, उसके मुताबिक काम करते हैं ना। फिर तो 54 पे किया हो तो 54 का लगाते हैं, 55 पे किया हो तो 55 लगाते हैं।